नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं कुछ-कुछ दिनों में आपको कुछ किस्से सुनाता हूँ। किस्से मतलब केसेस जो हमारे क्लिनिक में पेशेंट्स आते हैं और जो ठीक होते हैं, कौन-सी बीमारी थी उन्हें, कैसी प्रॉब्लम थी और कौन-सी होम्योपैथिक मेडिसिन मैंने दी, जिससे उन्हें आराम लगा, ये सब जानकारी देता हूँ। तो लगभग 1 महीने पहले मेरे पास एक पेशेंट आए थे और उनकी उम्र लगभग 22 साल थी और जैसे ही बरसात शुरू होती थी वैसे ही उन्हें खुजली चालू हो जाती थी। बहुत ज़्यादा खुजली होती थी। मैंने उन्हें एक दवा दी और उससे बहुत ज़्यादा आराम लगा और आज हम उसी दवा के बारे में बात करेंगे। तो बरसात के बाद अगर आपको खुजली हो रही है तो ज़्यादातर ये कोल्ड एलर्जी है। ठंड से एलर्जी होती है, जैसे सीज़न चेंज होता है, जैसे वेदर चेंज होता है और गर्मी से उमस और हल्की ठंड वाली जो एटमॉस्फियर हो जाता है, उसके कारण कुछ पेशेंट्स को चकत्ते आते हैं, खुजली होती है। कभी कभी ड्राई इचिंग होती है और कभी कभी चकत्ते आते हैं, मतलब उन्हें अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम रहती है, जिसको हम हेब्स भी बोलते हैं। तो मैंने उन्हें एक होम्योपैथिक मेडिसिन दी और उससे उनकी प्रॉब्लम ये पूरी तरीके से ठीक हो गई। मेडिसिन का नाम है होम्योपैथिक मेडिसिन रक्सटॉक्स। ये मेडिसिन मैंने उन्हें दी। लक्षण बरसात में जैसे ही सीज़न चेंज होता है और ख़ासकर जैसे ही बरसात आती है, उमस वाली गर्मी रहती है, तो रक्सटॉक्स बहुत अच्छा काम करती है। उमस वाली जैसे गर्मी ठंडी, मतलब उतनी गर्मी नहीं, अ, जून जुलाई जैसी गर्मी नहीं, अगस्त वाली हल्का जब बरसात होती है। इस बार तो बरसात अगस्त में कम हुई है, आज बहुत ज़्यादा हुई है। आज तो यहाँ लगभग 30 घंटे से पानी गिर ही रहा है। तो जैसे ही जुलाई वाला, जैसे जून में बहुत गर्मी रहती है लेकिन जुलाई में थोड़ा सा बरसात होती है और हमारे यहाँ जून के एंड में 3-4 दिन बहुत ज़्यादा बरसात हुई और वो आए थे मेरे पास उसी समय। उन्हें बहुत ज़्यादा खुजली हो रही थी और किसी ने बोला कि इस बार आप होम्योपैथी कराइए, डॉक्टर को साहब को दिखाइए। तो वो मेरे पास आए थे और जैसे ही ये उमस वाली गर्मी और उमस वाला हल्का सम वो मोस्टली एटमॉस्फियर तो ठंडा हो जाता है लेकिन उमस ज़्यादा रहती है और बहुत ज़्यादा खुजली होती है। ऐसे पेशेंट्स में रक्सटॉक्स बहुत अच्छा काम करती है। खुजली बहुत ज़्यादा हो, लाल लाल दद्दोरे पड़े, रेडनेस बहुत ज़्यादा हो, तो रक्सटॉक्स बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो जैसे ही बरसात हो और बरसात में अगर खुजली होती है तो रक्सटॉक्स देना चाहिए। मैंने उन्हें रक्सटॉक्स दी। पहले 30 CH पोटेंसी में दे, 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम को। 2 बार दी, सुबह और शाम को, डायरेक्टली टंग में 2 बूंद टपकाना है, सुबह और शाम लेना है। इसके अलावा मैंने एक दवा अपनी भी दी, डॉक्टर कीर्ति विक्रम अर्टिकेरिया ड्रॉप। एप्रीवे डॉक्टर कीर्ति विक्रम अर्टिकेरिया ड्रॉप नाम से आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगी। 114 नंबर ये ड्रॉप है और ये ड्रॉप मैंने लगभग 10 बूंद सुबह शाम दी। रक्सटॉक्स भी दिया, ये भी दिया, दोनों में आधे घंटे का अंतर दिया और लगभग ये मेडिसिन 15 दिन के लिए दी, जो कि मैं आमतौर पे देता हूँ। 15 दिन बाद उनकी प्रॉब्लम लगभग ठीक हो गई थी। 15 दिन और दी और मोस्टली जून लास्ट का ये समय था, 30 या शायद 1 जून, 30 या 1 जुलाई ऐसे कुछ डेट रहा होगा। और ये 15 जुलाई आते आते तक काफ़ी आराम लग गया। उसके बाद अभी भी उनकी मेडिसिन चल रही है और अब वो बिल्कुल ठीक है। तो अब मैं रक्सटॉक्स 30 सिर्फ एक बार दे रहा हूँ और मेरा अर्टिकेरिया ड्रॉप सिर्फ एक बार 10 बूंद रात में, रक्सटॉक्स 30 2 बूंद सुबह सुबह, और काफ़ी आराम है, पूरा ही आराम है। तो अगर आपको इचिंग हो रही है, अगर आपको अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम है बरसात में इस सीज़न में, तो रक्सटॉक्स ले लीजिए और चाहे तो आप मेरा अर्टिकेरिया ड्रॉप भी 10 बूंद दिन में 3 बार थोड़े से पानी के साथ, लगभग 1/4 कप पानी के साथ दिन में 3 बार ले लीजिए। रक्सटॉक्स 30 लीजिए, पोटेंसी ज़्यादा ऊपर नीचे मत करिए, आपको बहुत आराम लगेगा। बहुत ही इफ़ेक्टिव ये मेडिसिन है। अगर इचिंग होती है, अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम है, तो इस दवा का उपयोग ज़रूर करके देखें। तो मैंने उन्हें दी और काफ़ी आराम है, अभी भी मेडिसिन चल रही है। तो कैसा लगा आपको ये फीडबैक बोल दीजिए या किस्से वाले वीडियोस बोल दीजिए, ज़रूर मुझे बताइएगा।
दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया है तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ। इसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई, ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।